हेलो गाइस। तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था नेक्स्ट वीडियो हम बाइक टायर लेटर्स हाइलाइट्स पे बनाएंगे। एंड ये देखिए मैंने इसको पूरा क्लीन तो कर दिया एंड थोड़ा बहुत डस्ट रह रही है वो आप वापस क्लीन कर सकते हैं। एंड ये जैसे ये मैं गाइस ये टायर मतलब बिल्कुल क्लीन करने के बाद ये दो कलर हैं एक्रिलिक, ये फैब्रिक कलर बोलते हैं इनको। ये नॉर्मली स्टेशनरी पे मिल जाएगा आपको। एंड ये गाइस टायर क्लीन होने के बाद हम अब कलर स्टार्ट करेंगे। बट मैं पहले आपको बताता हूँ ये कलर कैसे कहाँ से लाया। ये फैब्रिक कलर है, एक्रिकल कलर बोलते हैं इनको। ये नॉर्मली स्टेशनरी पे मिल जाएगा। इसकी प्राइस 20 रुपीज़ है। ये दोनों पेयर 40 रुपीज़ का पड़े मुझे। एंड एक छोटा सा ब्रश लेना है आपको जो पहले मैंने ऑलरेडी यूज़ लिया हुआ है। एंड हम इस पर कलर करके आपको बताएंगे। तो वेट एंड वॉच। तो अपन को पेपर टेप यूज़ लेनी है। ये नॉर्मली ये भी स्टेशनरी पे मिल जाएगी। ये पेपर टेप है तो हम इससे यूज़ करके देखते हैं। गाइस मैं नॉर्मली नहीं कर रहा, मुझे थोड़ा हट के करना था। जो मैं सोचा कि डिज़ाइन बनाऊंगा इस बार इसमें, तो वाइट एंड ऑरेंज का डिज़ाइन देने की कोशिश करूंगा। इसमें बहुत टाइम लगा मुझे वैसे भी, तो आप देखिए।
तो गाइस हमने पूरे कलर कंप्लीट कर लिए हैं एंड आप कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसा लग रहा है ये हाईलाइट, ये कॉम्बिनेशन कैसा लग रहा है इसका वाइट एंड ऑरेंज का। एंड बहुत मेहनत से वीडियो बनाई है, 3 दिन से बना रहा हूँ, तब जाके इतना बारीकी डिटेलिंग काम हुआ है। एंड आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, ये मेरा नाम। एंड ये मेरी बाइक है ही 125 पल्सर। एंड मैंने आगे सब जगह कर रखे हैं हाईलाइट, तो आप कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी लग रही बाइक। ये पल्सर 125 नियॉन मैट कलर में है। एंड नेक्स्ट वीडियो में मैंने नया हेलमेट लिया है थंडर का, तो उसका रिव्यू दूंगा, तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय एंड टेक